एवरीबडी, सब आ गए? वेरी नाइस, टाइम से पहले आ गए। हाँ, थैंक्स भैया, थैंक यू। ओके, सो आई होप एवरीबडी हियर इज कंफर्टेबल एंड रिलैक्स्ड। हाँ आलोक भाई, हाउ आर यू? केम छो? हाँ, जय श्री कृष्ण टू यू टू। एंड करिश्मा बेन, हाउ आर यू? ऑल गुड। जे एस के टू यू टू। आपने कुछ लिया? कुछ टी, कॉफी, कोल्ड ड्रिंक? अरे प्रमोद भाई, अरे उनको कोल्ड ड्रिंक दो ने। लुक हाउ हॉट शी इज लुकिंग। कहाँ गया प्रमोद भाई? ओ प्रमोद भाई, कोल्ड ड्रिंक दो उनको। लुक हाउ हॉट शी इज लुकिंग। हाँ, लुकिंग हॉट, यू गॉट माई जोक? हॉट, हाँ, नाइस। ओके एवरीबडी, सो नाउ दैट यू ऑल आर हियर, आई एम वेरी हैप्पी। आई होप यू ऑल हैव बीन ट्रीटेड नाइसली, यू आर फीलिंग रिलैक्स्ड एंड कम्फर्टेबल। आई थिंक माई अरेंजमेंट्स वर वेरी गुड एंड टिप टॉप। किसी को यहाँ पे आने में प्रॉब्लम तो नहीं हुई ना? लाइक एड्रेस वड्रेस ठीक ठाक दे दिया ना मैंने? क्या होता है ना, मेरा जो अरेंजमेंट होता है इट्स ऑलवेज टिप टॉप, आई नेवर फॉल्ट। अरे उनको कोई माइक दो ने, ही वॉन्ट्स टू प्रेज मी। क्या हुआ भाई साहब? माइक सामने पकड़ो। आधे घंटे से यार हम गाड़ी की वेट कर रहे हैं, आपने कोई क्या अरेंजमेंट आपका टिप टॉप? आपको ध्यान देना चाहिए ना, मेरे को दो एंगेजमेंट में और जाना है, सिर्फ एक ही काम थोड़ी है मेरे को। तुमको पैसे मिलते हैं क्या एंगेजमेंट में जाने के लिए? हाँ, बट व्हाट इज दिस योर कंप्लेन? दिस इज नॉट गुड। आई मीन माय अरेंजमेंट्स आर ऑलवेज गुड, बट लेट मी टेल यू ऑल दैट आई वॉज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस। दिस वन लिटिल थिंग आई टोल्ड इम्तियाज भाई टू टेक केयर ऑफ, सीम्स लाइक ही इज नॉट मैनेज। सो इम्तियाज भाई, वेयर आर यू? If you could please come here and address this, making me look bad over here. Yeah, all girls are all big fans of you, but I'm not a huge fan of you right now. Huh? Single one small man. Direction I gave you, you could not follow. What is the problem? You're looking so hot. Yeah, but... I must say. Thanks. But what is this? Why is this man complaining over here? He's complaining? Yes. About what? Seems like you've not taken care of this valet parking and all of that. अरे तो हाउ कैन आई टेक केयर ऑफ पार्किंग? आई वाज बिजी एडिटिंग। ने एडिटिंग? या। ओ, यू आल्सो वर्क फॉर पेपर लाइक देम? व्हाट डू यू मीन? यू सेड नो एडिटिंग, लॉट ऑफ देम आर आल्सो एडिटर्स ऑफ योर पेपर। आई एम नॉट अ प्रेस एडिटर, आई वाज एडिटिंग द फिल्म। ओ, आवर फिल्म? यस। जब हैरी मेट सेजल? एग्जैक्टली। ओ अच्छा अच्छा, सो टेल मी वन थिंग, व्हाई डिडंट यू एडिट योर अदर फिल्म्स? व्हाट डू यू मीन? आई मीन दे वर अ लिटिल लॉन्ग, ने लाइक। So right now, I would say you stop making all these excuses and please answer this question. One small thing I told you to do. Arey, Sejal Ben, everything is okay. Please don't panic. And how not to panic? There's so much that I have to do, so many tayaris that I need to take care of. And what have you worn and come? What is this outfit? I told you to wear a proper suit, ne? So this is a suit, ne? But this, what is this combination? Who wears this combination? Looking like a schoolboy. Do you think you have to talk about my schoolboyishness right now? The press is waiting. Press is waiting. Oh. Please carry on with your engagement. Sorry, and I also know that if you make the press wait, sometimes they write bad things about your films. So you guys must not wait. Yeah. And okay, everyone. So without further ado, let me tell you all why you all are here. For many days now, we've been seeing this ring, and this chakkar has been going on. I want to put it to an end today. So, in front of all of you all, Alok Bhai, Karishma Ben, we are going to do my engagement function, okay? I'm going to wear my ring, which has been given to me by my lovely fiancé, huh? And I'm going to take a nice photo. Where will we take it? Should we take it there, Imtiaz Bhai? Yeah, we'll take it there. I'll take a nice selfie over there, huh? And I'm going to do FaceTime chat with him. How does that sound to everybody? You are not looking very excited about my engagement, guys. Thank you. Okay, so ring done. Ring mere paas nahi hai, Sejal. I gave it to you. Arey, but I gave to you. Check in your pocket. You check in your pockets. I gave the ring to but you, Sejal. I am fashionably dressed. I don't have pockets. Arey, so what can I do? I gave the ring to you. But I don't have it. Arey, but when you were leaving for Europe, I gave you the ring, no? So what are you saying, that I don't have my ring right now? Matlab I have lost it again? Oh my God, yeah, you've called people for your engagement, you've lost the ring again. I don't want to cut a sorry figure. This is very embarrassing. Sorry everybody, but we will just sort it out. Acha, listen. Remember when you went to Europe, you had a tour guide?
You said he was very bharose wala aadmi and all that. He's good at his job. Yeah. So then why don't you call him and ask him? Maybe he knows where the ring is. No. Why? Arey, you know ne? Why? What? Arey, uska character kharaab hai ne? Character kharaab hai uska? Arey, matlab wo cheap hai ne? Cheap. Cheap hai? Hmm. Oh ho. But then, abhi, what to do now? You have to only take his help, ne? That is true. So what do we do? You call him. Should we call him? Yeah, let me call him. Okay, tell you call him. I'm calling him, huh? You okay, better not fight with him this time. No, I will not fight with him, obviously. Yeah, we want the ring for the engagement. Yeah, okay. Okay, I'm calling him. Okay, call him. Okay, someone call him. It's part of my arrangements. I don't know why, I'm shocked. Oh! Why is Harry sitting like Don? Oh my God. Oh my God. Is it this Sejal again? Hi, no. Harry. not Harry. It's Harry. Harry. हाँ तो वही तो बोला मैंने Harry. Yeah, no Harry. Harry. अरे बोले नहीं उसको Harry तो बोला मैंने. You ask him about the ring. Oh, sorry. Harry, listen. I need your help now. I've lost my engagement ring. I am really sorry. I can't help you with this engagement ring of yours. I'm on my time off. अभी मेरा टाइम नहीं है, तो मैं आपका हेल्प नहीं कर सकता हूँ, प्लीज. अरे हाउ यू सिंग? ऑफ कोर्स यू हैव टू हेल्प मी ने. यू ओनली टेकन अस टू ऑल दिस यूरोपियन प्लेसेस. नाउ दैट्स वेयर आई लॉस्ट माय रिंग, सो प्लीज हेल्प मी हैरी. मैं क्या हेल्प करूँ? बाय द वे, एंगेजमेंट हो रही है आपकी. इट्स वेरी गुड न्यूज ने. So all the best, ne, but I cannot help you. I'm sorry. I have to do my thing. Bye-bye. Arey, beg him. Just somehow get the ring. Arey, Harry, listen. Normally, I will not ask you for this, but then you do happen to be the best tour guide there. And you have taken us all around, so please help us. I mean, help me. Give me the ring. Achha. Let me think. Let me think something. Yeah, oh, think yes. About all the places you went to with me. याद है, हर जगह जहां हम जा रहे थे, तो आपकी फैमिली जो थी, वीडियो बना रही थी इस सब का. Yes, we had to put on Facebook. On Facebook, yeah. So maybe अगर आपके पास वो वीडियो हो, वो आप प्ले करें, तो उसमें शायद आपको मालूम पड़ जाए आपकी रिंग कहाँ है. Maybe. That's a very good idea, Harry. First time you've come up with one good idea, eh? Good job. And well done. Harry, ma'am. Harry, not huh. Harry. Harry. Harry is the guy standing next to you with long hair. This one's doing really good today. Great joke also he cracked. Very, very good. Very jokey nature. Okay, chalo. Then show the video to me of my family. Haan, chalo. Dikhao. Mere paas aapka video family ka kaise hoga? Aapka family ka video to aapke paas hoga na. Mere paas thoda hoga yahan pe. Haan, that is a good point. Okay. So show na. हाँ तो यू शो ने वन थिंग तो यू ऑलरेडी मेस्ड अप. नाउ कैन यू डू दिस वन थिंग प्रॉपर्ली. सो दिस इज व्हाट आई वाज एडिटिंग. नहीं, दैट इज व्हाट आई वाज टेलिंग यू. ओह, गो अहेड. पहले बोला चेतन आते साथ. यू आल्सो. सो यू कैन आस्क Harry the questions. He'll be responding from LA behind us, and there is Sejal Ben and there's me. Hi Anushka, hi Yas, and hi everyone, and thank you everyone for being here. Khan sahab, this is Alok here. Agar aap sun pa rahe honge, aawaz aa rahi hai. मुझे आ रही है. आपको आ रही है मेरी आवाज? आ रही है खान साहब. सवाल यह है कि मिनी ट्रेल्स के बाद इतना ताबड़तोड़ ट्रेलर आपको वहां से कैसा लग रहा है? मुझे थोड़ा रुक के आ रहा है यार, एक एक बीट. लेकिन मुझे ट्रेलर से भी ज्यादा आप लोग बहुत अच्छे लग रहे हो वहां पे जो आए हुए हो स्टेजल के एंगेजमेंट पे. और मिठाई खाकर जरूर जाना. आई थिंक द आइडिया वॉज कि मैंने पहले बोला था कि चाहते थे कि हैरी और सेजल को हम पहले इंट्रोड्यूस करें और फिर उसकी जो कहानी है उसके बारे में बताएं. तो अब इतने दिनों से लोग कह रहे हैं ट्रेलर है, चलो ट्रेलर भी आ गया, पिक्चर देखने आ जाना सब. इम्तियाज सर, आपसे भी सवाल है कि मिनी ट्रेल्स आए, छोटे छोटे विजुअल्स आए, कितना मुश्किल था ये ट्रेलर काटना? क्योंकि सभी को इंतजार था कि अब क्या डिफरेंट देने वाले हैं इम्तियाज. मुश्किल तो नहीं था, बिकॉज बहुत सारी चीज़ें थी इसके अंदर कहने के लिए. मगर ये डिसीशन कि हम पहले मिनी ट्रेल्स दिखाएंगे, ये एक्चुअली शाहरुख सर का डिसीशन था, जो मुझे लगता है कि बहुत ही अच्छा था. और फिर बाद में जब थोड़ी जिज्ञासा हुई, जब लोगों को थोड़ा इंटरेस्ट आया, तो फिर हम पूरा ट्रेलर हमने लाया है. तो मुश्किल नहीं था,
काफी इंटरेस्टिंग प्रोसेस था. अनुष्का हाय. Am I looking handsome? Too good. Okay, thank you. वो सुबह सुबह है तो मैं अभी नहा के आया हूँ. हाँ, of course, हाँ, जरूर. You're looking freshly bathed. You're looking like आप definitely नहा के आए हो. Thank you. हेलो सर, दीपक कालरा बुक माई शो से. हेलो, can you see me? हाँ, तो मेरा सवाल ये है सर, ये मिनी ट्रेल फिर ट्रेलर, ये क्या नया कुछ सीन सेट हो रहा है? मतलब सीन सेट हो रहा है प्रमोशन का, मिनी ट्रेल्स फिर ट्रेलर. मुझसे पूछ रहा है, इम्तियाज से पूछ रहा है? सर आप दोनों से पूछ रहा हूँ. आप बोलो, जवाब देता हूँ. हाँ सर. हाँ तो यार क्या है, पहले हमारे जो कैरेक्टर्स थे हैरी और सेजल ना दीपक, हम उनको दिखाना चाहते मोर देन एक्सप्लेनिंग द स्टोरी. और ट्रेलर जो होता है अमूमन कहानी के बारे में भी होता है सिवाय कैरेक्टर के, तो वो हम चाह रहे थे कि बाद में आए, क्योंकि हमारी फिल्म में दो चीजें बहुत अच्छी हैं. एक वो जो कैरेक्टर है हैरी और सेजल का जो इम्तियाज ने लिखा, तो उसकी इंट्रोडक्शन जरूरी थी, लाजमी थी, ताकि वो पिक्चर देखने आए उनको लगे हैरी और सेजल को जानते हैं. और इसके अलावा हमारा म्यूजिक जो है बहुत खूबसूरत है, जो प्रीतम दा ने दिया है इशाद कामिल साहब के साथ. सो वो हम चाह रहे थे कि उससे ज्यादा लोग पहले परिचित हो जाएं. और जो कहानी है लव स्टोरी है, सो अमूमन लव स्टोरी में जैसा होता है उसके लिए कोई नया रूप देना उसको, हालांकि कहानी में अपनी एक न्यूनेस जरूर. तो वी वांटेड टू ब्रिंग इट इन डिफरेंट डिफरेंट पीरियड्स ऑफ टाइम, कि 10-12 दिन पहले ही पिक्चर की रिलीज पे हम खेले. मुझे बड़ा अच्छा लगा था, ट्रेलर का लेश हो गया. तुझे बुरा तो नहीं लग रहा? नहीं, मुझे बहुत मजा आया. मैं भी चीप हो गया आजकल. चीप चीप तू चीप ही तू लगता ही है तू आजकल इज क्वेश्चनेबल मे बी. So Anushka, how was your overall, did you enjoy being playing a Gujarati character in the film? So tell us something about that too, please. Yeah, I did. I mean, I think if you're working with a director like Imtiaz on a character that, you know, you've not attempted before, or a accent, or, you know, just basically however Sejal is, if you haven't done something like that before, then it gets very exciting and you feel actually kind of thrilled and confident ki ye matlab if you follow his directions properly then it will come out good, because he has a lot of conviction as a director about his characters. And then you know, my level of comfort that I share with Shah Rukh as a co-actor is, you know, is something that gives me a lot of that sense of calm, you know, to be able to attempt something like this, because I was a little skeptical in the beginning. Like I used to keep telling him also, but I mean, if I'll be able to pull it off or not. Yeah, but then I'm happy that people are liking it, and you know, they're liking Sejal, and it's, yeah, it's, credit goes to Imtiaz Ali. Imtiaz sir, aapke left. Yes sir. Amit from Dainik Jagran. Hi Amit. Yeah. Imtiaz sir, Shah Rukh sir ne aapko aaj ki tareekh ka Yash Chopra kaha hai. Aapka jo romance hota hai, wo romance kin cheezon ki khoj hoti hai actually? या आप क्या ढूंढ रहे होते हैं, या क्या कुछ कहना चाह रहे होते हैं अपने कैरेक्टर्स के जरिए? कुछ तो है जो मिला नहीं, जिसकी तलाश रहती है. वो क्या है ये नहीं पता होता. ये फिल्म के डायलॉग्स हैं जो आप इस फिल्म में देखेंगे. I was like, wow, he's being so deep with his answers. So, but it's the truth also. आपको एक्चुअली दरअसल पूरी तरह से नहीं पता होता, और कभी इंटेंशन ये नहीं होता है कि आप रोमांस की फिल्म बनाएं. जो कहानी आपके दिल में आती है आप वही कहानी बनाते हो. तो ये कहानी थी और वो आ गई है. ये कहानी कैसे आई थी जहन में? मतलब कोई, मतलब क्या कुछ कौन था? एक्चुअली मैं सच ही बता देता हूँ सर. प्लीज तो एक बार मेरी माँ मुझसे कह रही थी कि ऐसी फिल्म बनाओ जिसमें जगह जगह अलग अलग अच्छी जगहों पे जा करके शूट करना पड़े तुमको, और तुमको विजिट करने के लिए मैं भी आऊँ और वो सारी जगह देख लूँ एक ही फिल्म में. तो मैंने बोला ये तो बहुत सिंपल है, टूर गाइड पे फिल्म बना देता हूँ. तो उन्होंने कहा ये क्या कहानी हुई कि टूर गाइड है, और भी तो कुछ होना चाहिए. मैंने बोला नहीं, लड़की होगी फिर ये सब. तो ये ऐसे स्टार्ट हुई थी. फिर बहुत दिन के बाद मैं शाहरुख सर से मिलता रहता था बीच बीच में, तो उन्होंने कहा कि कोई कहानी है तुम्हारे पास? तो मैंने एक कहानी सुनाई. फिर उन्होंने कहा अच्छा कोई और है?
तो मैंने बोला एक बहुत ही चीप कहानी है, वो आप सुनना पसंद करोगे? तो उनका इंटरेस्ट जाग गया, उन्होंने कहा हाँ ये सुनाओ। ऐसे कोई कहानी नहीं है, ऐसी वाली है, बहुत सिंपल है, ऐसे वैसे करके। वो एक्चुअली मैंने ज़्यादा पूरी सोची भी नहीं थी, मैंने उनको सुना दी, तो उन्होंने बोला ये तो ठीक है, ये बनाते हैं। सो दैट्स हाउ इट केम इनटू एग्जिस्टेंस। एक्चुअली मैंने इम्तियाज को बोला कि अब तुम माँ के आशीर्वाद वाली फिल्म ही बनाओ, दूसरी तो चल नहीं रही भाई हमारी, ये वाली माँ के आशीर्वाद वाली है। इम्तियाज सर, आप खुद झारखंड से हैं और ये दोनों कैरेक्टर गुजरात से हैं, लेकिन आपकी फिल्मों में बोली सी जिल इज फ्रॉम गुजरात, हियर इज फ्रॉम पंजाब। पंजाब तो आपकी फिल्मों में जो हम लोग देखते रहे पैटर्न कि किसी न किसी तरीके से पंजाब आ जाता है या उनके गांव आते हैं, झारखंड के या बिहार के गांव क्यों नहीं आते हैं आपके मतलब कहानियों में? देखिए ये भाई भतीजावाद में नहीं करना चाहता हूं। तो जहां भी इंटरेस्ट होता है, जहां कहानी जहां ले जाती है, आप वहां जाते हो। जहां के कैरेक्टर्स हो जाते हैं वो आपको बाद में पता चलता है कि ये वहां के हो गए। मुझे खुद नहीं पता कि इतने, जैसे हरिंदर सिंह नेहरा का रोल कर रहे हैं शाहरुख खान इस फिल्म में, और वो भी पंजाब का कैरेक्टर है। अब वो क्यों हो जाता है पंजाब का ये मुझे नहीं पता, वो गीत ढिलन क्यों हो गई पंजाब की ये मुझे नहीं पता, मगर गुजरात की हैं सेजल बहन, बॉम्बे की जो गुजराती कम्युनिटी है उसकी हैं। एंड ऐसे लोगों से मेरी बहुत दोस्ती रही है, बहुत हम रिस्पेक्ट करते हैं उनको, बहुत फैसिनेटेड भी हैं। सो मुझे बहुत अच्छा, मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि देर इज़ अ गुजराती कैरेक्टर फ्रॉम बॉम्बे इन दिस फिल्म।